अनबॉक्स कर रहे हैं आपके सामने ग्रीन कलर 8256 की डिवाइस इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट के साथ आई है। वीवो ने धमाका की एंट्री की है जी एक दफ़ा फिर से, और बहुत हाई डिमांडिंग डिवाइस एक दफ़ा फिर से बना दी है। आपको जल्दी से अनबॉक्स करके ग्रीन कलर दिखाते हैं। इसके अंदर कलर चेंजिंग इफेक्ट है बैक पे। अगर आप यूवी लाइट या सनलाइट के अंदर लेके जाएंगे तो इसका कलर चेंज होकर ब्लू हो जाता है, डार्क ब्लूइश। लुक चेक करें, बेहतरीन मटेरियल इस्तेमाल किया गया है। सी टाइप चार्जिंग और स्पीकर ग्रिल 300% तक वॉल्यूम इन्हेंस करती है। 50 मेगापिक्सल बैक कैम आपको अच्छी पिक्चर्स और पोर्ट्रेट प्रोवाइड करता है। बॉक्स के अंदर एक सिलिकॉन केस और 80 वाट का चार्जर आ रहा है। ये भाई ने परचेज किया है जी। आप भी वीवो की डिवाइस ऑफिशियल हासिल करने के लिए फास्ट मोबाइल आने वाला पे आए। पिन पैक स्टॉक अच्छे रेट पे दिया जाएगा। अल्लाह हाफिज़।